दोस्तों चाइना ने अचानक हजारों बोट समुद्र में उतार दी। रिपोर्ट्स के मुताबिक ईस्ट चाइना सी में हजारों की संख्या में चाइनीज फिशिंग बोट्स एक साथ अनयूजुअल ज्योमेट्रिक फॉर्मेशन में दिखाई गई। एक्सपर्ट्स का कहना है कि यह नॉर्मल फिशिंग बोट्स नहीं है, ये चाइना की मिलिट्री का पार्ट हो सकता है, यानी सिविलियन फिशिंग बोट्स जो इमरजेंसी में मिलिट्री सपोर्ट के लिए यूज होती है। सैटेलाइट ट्रैकिंग में देखा गया कि बोट्स 400 किलोमीटर तक के डिस्टेंस की लाइन बनाकर खड़ी रही और 30 घंटे तक अपनी पोजीशन होल्ड की। एनालिस्ट का मानना है कि चाइना शायद ताइवान इन्वेजन सिनेरियो के लिए लार्ज स्केल कोऑर्डिनेशन टेस्ट कर रहा है। इस बीच ताइवान के आसपास चाइनीज मिलिट्री एयरक्राफ्ट और नेवल शिप्स की एक्टिविटी भी दोबारा बढ़ गई, जिससे रीजन में टेंशन और बढ़ गया। तो क्या चाइना सच में ताइवान पर अटैक का तैयारी कर रहा है या ये सिर्फ पावर शो है? कमेंट में अपनी ओपिनियन जरूर बताएं।